नमस्ते दोस्तों, वेलकम टू रिव्यूज़ एंड रेसिपीज़ बाय रामेश्वरी। मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो फेमस महाराष्ट्रियन स्वीट डिश है जिसको बोलते हैं पूरन पोली। वो पूरन पोली हम हैंड ब्लेंडर की सहायता से आसानी से कैसे बना सकते हैं उसका ये वीडियो है, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। आप ज़्यादातर लोग जानते ही रहेंगे पूरन पोली कैसे बनाते हैं। तो पहले हमें 1 और आधा कप चना दाल लेना है, उसको अच्छे से धोना है और फिर उसमें पानी डालकर कम से कम 30 मिनट के लिए उसको भिगो के रखना है। 30 मिनट दाल को भिगोने के बाद आप उसको प्रेशर कुकर में डालिए, थोड़ा नमक डालिए स्वादानुसार और फिर 4 सीटी होने तक उसको पकाइए। बड़ी फ्लेम पर 1 सीटी होने तक पकाइए, फिर आप फ्लेम को सिम पे रखिए और उसके बाद और 3 सीटी होने तक दाल को अच्छे से पकाइए, तो दाल एकदम गल जाएगी और आसान होगा उसे ब्लेंड करना। तो पूरन बनाने से पहले हम इसका आटा तैयार करके रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने 2 कप मैदे का आटा लिया है, 1 कप गेहूं का आटा लिया है, नमक डाला है और 3 टेबलस्पून मैंने कुकिंग ऑयल डाला है और फिर पानी की सहायता से इसको मैं अच्छे से सॉफ्ट इसका आटा गूंदने वाली हूँ। आटा गूंदने के बाद इसे हमें 30 मिनट के लिए कम से कम रखना पड़ेगा ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और बेलने में आसानी हो। तो आटा गूंद के रखने के बाद हमारे पास 30 मिनट है, तो उस टाइम में हम हमारा पूरन बनाकर रेडी रखेंगे। तो नॉर्मली दाल प्रेशर कुकर में बॉईल होने के बाद हम या तो पूरन मशीन इस्तेमाल करते हैं सॉफ्ट और फाइन पूरन बनाने के लिए, जिसको मराठी में पूरन यंत्र बोलते हैं, या फिर हमें ग्राइंडर में डालना पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने पहली बार ये कोशिश की है कि मॉर्फी रिचर्ड्स हैंड ब्लेंडर की सहायता से मैं ये पूरन तैयार करूँ। आप देख सकते हैं प्रेशर कुक होने के बाद दाल सॉफ्ट हो गई है। अब एक गरम कढ़ाई में हम इसे डाल देंगे और इसमें पाव किलो फाइन स्लाइस किया हुआ गुड़ या जैगरी डालना है हमें और उसके बाद इसे अच्छे से पकाना है। इसे तब तक पकाना है जब तक दाल में जो बचा हुआ पानी है वो सूख न जाए और गुड़ जो है वो पूरा गल जाना चाहिए। और उसके बाद हम उसमें इलायची पाउडर डालेंगे जो इस पूरन को अच्छा फ्रेग्रेंस देगी। इलायची पाउडर मैंने आधा टीस्पून डाला है। तो ये दाल, गुड़ और इलायची पाउडर का मिक्सचर अच्छे से पकने के बाद और पूरा पानी उसका ड्राई होने के बाद हम इसे 1-2 मिनट के लिए गैस से उतारेंगे और थोड़ा ठंडा करेंगे। उसके बाद मॉर्फी रिचर्ड्स हैंड ब्लेंडर की सहायता से इसे ब्लेंड करेंगे। ये है मेरा मॉर्फी रिचर्ड्स हैंड ब्लेंडर। इसका रिव्यू वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर या चैनल पर विज़िट करके देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं ब्लेंडिंग। जो कढ़ाई है उसे मैंने पूरी तरह ठंडा नहीं किया है, सिर्फ 2 मिनट के लिए रुकी हूँ मैं, क्योंकि गरम गरम दाल ब्लेंड करना आसान होगा। तो आप एक ओवन मिटन पहन लीजिए और कढ़ाई को पकड़ के धीरे धीरे ब्लेंडर ऑन ऑफ करते हुए ब्लेंडिंग कर लीजिए। ये मेरा भी पहली बार है जो मैं ब्लेंडिंग करके पूरन तैयार कर रही हूँ। पूरन तैयार करने के लिए हम ज़्यादातर ये ग्राइंडर में डालते हैं या फिर पूरन जो यंत्र होता है उसमें डालते हैं। इससे आसान है कि आप उसी कढ़ाई में हैंड ब्लेंडर की सहायता से इसे ब्लेंड करें और आसानी से और झटपट पूरन तैयार करें। आपको ये हैंड ब्लेंडर ऑन ऑफ करते हुए पूरे दाल का जो मिक्सचर है उसमें घुमाना है और हर तरफ से दाल को इस ब्लेंडर की सहायता से ब्लेंड करना है। इस दाल को ब्लेंड करने के लिए आपको 10-15 मिनट काफ़ी हो जाएंगे। आप देख सकते हैं
दाल जो है गरम है, इसलिए आसानी से ब्लेंडर के अंदर जाकर उसका पेस्ट बन रहा है। तो हैंड ब्लेंडर की सहायता से पूरन बनाना एक आसान तरीका है। ये पूरन पोली की जो रेसिपी है वो मैंने मेरे आई से सीखी है, तो मैं थैंक यू कहना चाहूँगी आई को। थैंक्स आई, लव यू। तो आपके पास अगर हैंड ब्लेंडर है तो ज़रूर कोशिश करके देखिए, ये काम करता है आसानी से और पूरन बनाना इजी बनाता है, क्योंकि पूरन पोली एक बहुत ही लेंथी प्रोसेस है बनाना। तो उसमें ये पूरन सही बना तो ही आपकी पूरन पोली अच्छी बनेगी। तो हैंड ब्लेंडिंग की सहायता से फ़ाइन पेस्ट होती है और काम कम होता है और जल्दी बन जाता है पूरन। तो ट्राई करके ज़रूर देखिए। तो ये ब्लेंडिंग करके पूरन बनाने का आइडिया मेरा था, पहली बार मैंने ये कोशिश की है और अच्छी बनी है पूरन पोली, सबको पसंद आई है। तो आप भी बिना टेंशन के ये ट्राई करके ज़रूर देखिए। इसी मॉर्फी रिचर्ड हैंड ब्लेंडर की सहायता से इडली का बैटर बनाकर भी इडली बनाने का एक वीडियो मैंने अपलोड किया है मेरे चैनल पर। वो भी चाहिए तो वीडियो आप देखें ज़रूर, मेरे प्लेलिस्ट में जाए या फिर मेरे चैनल पर विज़िट करें, या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर आपको मेरा चैनल का लोगो दिखेगा, वहाँ पे क्लिक करें तो आप चैनल पर पहुँच जाएंगे, या फिर प्लेलिस्ट दिखेंगी, उनमें आप ये इडली बैटर हैंड ब्लेंडर की सहायता से कैसे बनाते हैं उसका वीडियो देख सकते हैं। पूरन इस तरह से ब्लेंड करते वक्त अगर आपका हैंड ब्लेंडर गर्म हो जाए तो आप एक ब्रेक ले लीजिए, ऑफ़ कर दीजिए हैंड ब्लेंडर और उसे रेस्ट करने के लिए रख दीजिए 5 मिनट के लिए। उसके बाद फिर से आप अपना ब्लेंडिंग शुरुआत कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा अब पूरन पूरी तरह से ब्लेंड होकर रेडी है। अब हम इससे पूरन पोली बनाएंगे। इस तरह से आप ये पूरन बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं और ये 2 दिन तक आप रख के जब चाहिए तब निकाल के आप पूरन पोली बना सकते हैं। अब ये जो पूरन है देखिए कितना सॉफ्ट और फाइन इसका पेस्ट बना है। इस तरह से इसके थोड़ा थोड़ा पूरन लेकर इसके गोले बनाएंगे। फिर इसी तरह से हमारा मैदे का जो आटा है जो हमने गूंद के रखा था वो अभी सॉफ्ट और स्ट्रेची बना है, तो इसके भी हम सेम आकार के गोले बना के लेंगे पहले। अब ये जो हम एक मैदे का गोला बना रहे हैं उसे हमें मैदे के आटे में ही रोल करना है और पहले एक छोटी पूरी के आकार की तरह इसे पहले बेलना है। फिर इससे बेलने के बाद उसमें ये जो पूरन का गोला है वो स्टफ़ करना है। ये पूरन का गोला जब हम मैदे की रोटी में स्टफ़ करेंगे तो वो अच्छी तरह से हमें सील करके लेना है, ताकि जब हम इसे बेलेंगे तो ये पूरन बाहर नहीं आना चाहिए, फिर अच्छे से रोटी नहीं बनेगी। पूरन जब हम ब्लेंड करते हैं तो वो बहुत ही फ़ाइन बनना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि बेलने में भी आसानी हो। अगर दाल बच जाएगी तो ठीक से पूरन पोली बेलने में नहीं आएगी। ये देखिए इस तरह से आपको ये जो गोला है पूरन का वो मैदे के आटे में इस तरह से पूरा इसको सील करना है, लॉक करना है। अगर ज़्यादा आटा है ऊपर बचा हुआ तो उसे निकालना है ताकि अच्छी पतली हम पूरन पोली बेल सकें। ये देखिए ये रेडी है हमारा गोला बेलने के लिए। अब इसे हम दोनों तरफ से मैदे के आटे में डाल देंगे और उसके बाद हल्के हाथ से ये हमें बेलना है। ज़ोर ज़रा भी नहीं लगाना है, पूरन बाहर निकल आएगा, इसलिए ज़रूरी है कि हल्के हाथ से आराम से आप इसे पतला बेलिए। बेलने के बाद एक फ्राइंग पैन या तवा गरम कर लीजिए, उस पर पहले थोड़ा सा घी लगा लीजिए और ये रोटी जैसे हम सेकते हैं वैसे दोनों तरफ से अच्छे से सेकिए और घी लगाइए दोनों तरफ से। जब आप घी लगाते हैं पूरन पोली पर तो उसे एक अच्छा रिच स्वाद भी आता है और ये घी हमें डाइजेशन में भी मदद करता है। ये जो मैंने इस वीडियो में मात्रा दिखाई आपको उससे 25 पूरन पोली आराम से बन जाएंगी इसी आकार के। और ये पूरन पोली आप गरम गरम ब्रेकफास्ट के वक्त या फिर स्वीट डिश की तरह लंच के टाइम पर सर्व कर सकते हैं।
ये पूरन पोली को देसी घी और शक्कर डाले हुए दूध के साथ परोसा जाता है। तो ये महाराष्ट्रियन स्वीट डिश पूरन पोली जो बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सबको पसंद आती है और एक हेल्दी डिश है। तो इसे बनाकर ज़रूर देखें। हैंड ब्लेंडर है तो आसानी से बनाकर देखिए और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपनी व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में शेयर ज़रूर करें। इस तरह के प्रोडक्ट रिव्यूज़ और रेसिपीज़ के वीडियोस देखने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम जल्दी मिलेंगे और एक वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, हंसते रहिए, अच्छा बना के खाते रहिए और मिलेंगे जल्दी। तब तक ख्याल रखिए और देखते रहिए मेरा चैनल रिव्यूज़ एंड रेसिपीज़ बाय रामेश्वरी।